नमस्कार एंड प्रणाम टू ऑल ऑफ यू। अगेन आई एम कमिंग बैक टू माय चैनल असित गवर्नमेंटल गुरु। टुडे आई विल डिस्कस द सेकेंड पार्ट ऑफ मेजरमेंट एंड एवेल्युएशन एंड इन दिस पार्ट आई विल डिस्कस टेस्ट एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट। द सेशन डेफिनेटली वुड बी इंटरेस्टिंग वन। सो माय फ्रेंड्स, प्लीज सब्सक्राइब माय चैनल, share my channel and like my channel. So my friends, if any problem is there in my video or if you detect any type of lacuna on and shortcomings, then please forgive me. So my YouTube channel Asit Gamentul Guru, my WhatsApp number 8327782034, also join my Telegram channel t.me/bapi2034. So if anyone need PDF, please contact with me by my WhatsApp number. I do not want to waste more time. Now I am going to discuss second part MCQ on measurement and evaluation. In this part I will discuss taste and different types of taste. See, you see question number 1, it does consist of a set of questions. It does consist of a set of questions to be answered or task to be performed. It is taste, measurement, assessment and evaluation. Answer is bit A. A test consists of a set of questions to be answered or task to be performed. Question number 1, answer is bit A. Question number 2, two statements given. The very term test refers to a process of measuring learner's knowledge or skill in a particular issue through some oral or written procedures. It is correct one. Measuring, so basically for what reason test is conducted? Test is conducted to detect the learner's knowledge or skill power in a content, in a topic. Clear? Oral test or maybe written test. Is correct one. Test could be used to display the strength and weakness of the teaching process and help the teacher improve it. For teachers actually, it would be helpful for the teachers to detect the strength and weakness of their teaching process and also providing chance to improve them. So definitely both the statements are correct one. So both the statements are correct one. Answer is bit B. Clear? So one side test actually detect the learner's knowledge and skill power, how much depth they are having on particular content or on different contents or on different topic. Similarly for teachers actually, the teachers can detect their strength and weaknesses of their teaching methods and try to improve themselves. Okay, so answer is bit B. Both the statements are correct one. Definition of testing. See, a test refers to a tool, technique or method that is intended to measure students' knowledge or their ability to complete a particular task. सो टेस्ट एक टूल है, एक टेक्निक है जो लर्नर्स का नॉलेज को मेजर करता है और लर्नर्स का एबिलिटी एफिशिएंसी को मेजर करता है टू कंप्लीट ए पर्टिकुलर टास्क। आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एवरी यूनिट, यू नो नाउ इट इज सेमिस्टर सिस्टम इज ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड। सो आफ्टर कंप्लीशन ऑफ वन और टू यूनिट्स टेस्ट इज कंडक्टेड टू डिटेक्ट द डेप्थ ऑफ द नॉलेज ऑफ द स्टूडेंट्स on contents
or on one or two units. Or through test we can detect the ability and efficiency, power and skill power of the students. Clear? A test is evaluative. A state test is an evaluative device or procedure in which a sample of an examinee's behavior is judged in a specified domain. A very important one. Sample of an examinee's behavior is judged in a specific domain. ये बहुत important है. इसके ऊपर आपको MCQ मिल सकता है. तो एक evaluative device है और procedure है. Sample of an examinee's behavior is judged in a specified domain. ये बहुत important है. Examinee's behavior is judged in a specified domain. इसको आपको याद रखना है. ठीक है. और जो specific domain है, चाहे cognitive हो, चाहे psychological हो, चाहे इमोशनल हो, तो जो एग्जामिनीज का जो बिहेवियर है, एक सैंपल, ओके, सो एक सैंपल बिहेवियर, एग्जामिनीज का जो जो स्टूडेंट्स का सैंपल बिहेवियर जो रिलेटेड टू द स्पेसिफिक डोमेन में, उसको मेजर किया जाता है थ्रू टेस्ट. नेक्स्ट वन, इट कंसिस्ट ऑफ ए नंबर ऑफ क्वेश्चंस टू मेजर ए सेट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स इन कॉग्निटिव, अफेक्टिव एंड साइकोमोटर डोमेन. जो भी क्वेश्चंस आता है, जो क्वेश्चंस फ्रेम होता है, उसी से हम ऑब्जर्व करेंगे कि वो चाइल्ड, वो पर्टिकुलर स्टूडेंट का बिहेवियर क्या है. इट इज़ रिलेटेड टू द कॉग्निटिव, उसका थिंकिंग एबिलिटी क्या है, उसका अफेक्टिव डोमेन क्या है, सिमिलरली उसका साइकोमोटर डोमेन क्या है, इसको हम मेजर कर सकते हैं. राइट. क्वेश्चन नंबर 3, उसी ए टेस्ट में भी कंसिडर्ड एज ए पार्ट ऑफ असेसमेंट. इट इज करेक्ट वन. टेस्ट एक पार्ट ऑफ असेसमेंट है. वन यूनिट और आफ्टर कंप्लीशन ऑफ वन और टू यूनिट्स टेस्ट कंडक्ट होता है, मगर जो असेसमेंट होता है ईयर एंड में होता है. करेक्ट है. टेस्ट में भी कंसिडर्ड एज ए पार्ट ऑफ असेसमेंट. टेस्टिंग में टेक प्लेस एट द एंड ऑफ ए लेसन और यूनिट. ये भी करेक्ट है. जब एक यूनिट और एक लेसन कंप्लीट होता है, तब टेस्ट कंडक्ट किया जाता है. थ्रू टेस्ट एक्चुअली वी कैन डिटेक्ट हाउ मच डेप्थ ऑफ नॉलेज द स्टूडेंट्स हैव ऑन ए लेसन, ओके, और ऑन यूनिट. करेक्ट है. असेसमेंट जनरली टेक्स प्लेस एट द एंड ऑफ ए स्कूल ईयर थ्रू टेस्ट. जो असेसमेंट है, जो एकेडमिक ईयर जब एंड होता है, तब डिफरेंट टाइप ऑफ टेस्ट हो गया, क्योंकि जो टेस्ट है वो कंटिन्यूस है. आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एवरी लेसन और एवरी यूनिट टेस्ट कंडक्ट होता है, मगर अल्टीमेटली जब एकेडमिक ईयर एंड होने वाला है, उस समय हम असेसमेंट करेंगे, ओवरऑल असेसमेंट देखेंगे, स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को हम जज करेंगे. तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है. ऑल द स्टेटमेंट्स आर करेक्ट. आंसर इज बिट डी. क्वेश्चन नंबर 4, ए टेस्ट इज यूजुअली ऑन ए सर्टन टॉपिक व्हाइल एग्जामिनेशन आर फोकस्ड ऑन द एंटायर सेमेस्टर्स वर्क. ये करेक्ट है. टेस्ट जो है स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर है. एग्जामिनेशन आर फोकस्ड ऑन द एंटायर सेमेस्टर्स वर्क. ये करेक्ट है. सेकेंड स्टेटमेंट, टेस्ट ऑफन शो द स्टूडेंट्स अचीवमेंट इन एन ईयर्स वर्क, whereas examinations may take place at any time, daily, weekly, monthly, terminal. ये करेक्ट नहीं है, क्योंकि जो टेस्ट है वो रेगुलरली कंडक्ट होता है, चाहे डेली, वीकली, मंथली, टर्मिनल. ठीक है. जो टेस्ट है वो रेगुलरली कंडक्ट होता है, वो एक ईयर एंड प्रोसेस नहीं है. टेस्ट कंटिन्यूस चलता रहता है आफ्टर कंप्लीशन ऑफ लेसन और यूनिट. ओके, टेस्ट इज कंडक्टेड टू मेजर द एबिलिटी एंड स्किल पावर ऑफ द स्टूडेंट्स. ओके, बट यहाँ पर दिया है एग्जामिनेशंस. जो एग्जामिनेशंस बोलते हैं वो ईयर्स वर्क है. एग्जामिनेशंस ईयर्स वर्क है. जो टेस्ट है वो पीरियोडिकली कंडक्ट होता रहता है. तो जो सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत है. तो यहाँ पर आंसर मिल गया. क्वेश्चन नंबर 4, आंसर इज बिट ए. ओनली फर्स्ट स्टेटमेंट इज ट्रू वन. राइट. क्वेश्चन नंबर 5, ए गुड टेस्ट. Three statements given. A good test is an evaluation through which teachers measure learners' abilities and points of weakness and strength. ये correct है. A good test के वजह से
टीचर्स क्या मेजर करते हैं, लर्नर्स का एबिलिटीज को, और जो लर्नर्स का वीकनेस एंड स्ट्रेंथ को वो भी जज करते हैं। ठीक है, ए गुड टेस्ट गजेस स्टूडेंट्स नॉलेज इन द फील्ड ऑफ स्टडी, ये भी करेक्ट है। ए गुड टेस्ट स्टूडेंट्स योर दैट लर्नर्स आर रेडी टू मूव टू द नेक्स्ट स्टेप, ये भी करेक्ट है। सो ऑल द थ्री स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, वन आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ए डैश इज कंसिडर्ड एज वैलिड व्हेन इट मेजर्स व्हाट इट सपोज टू मेजर, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, यूजेबिलिटी, इज आंसर इज वैलिडिटी। एक्चुअली जिसके लिए टेस्ट का कंस्ट्रक्ट किया गया है, हम ये देखेंगे कि स्पेसिफिक लाइक स्टूडेंट का स्पेसिफिक एबिलिटी, स्पेसिफिक स्किल और स्पेसिफिक एफिशिएंसी को डिटेक्ट करने के लिए एक टेस्ट को कंडक्ट किया गया। ठीक है, तो हमारा प्लानिंग के हिसाब से टेस्ट को कंडक्ट किया गया और हम जो सोचे थे, हमारा जो एक्सपेक्टेशन था कि ये टेस्ट को हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं और ये पैरामीटर्स स्टूडेंट्स का, ये पैरामीटर को हम मेज़र करेंगे, तो उसी तरीके से टेस्ट कंस्ट्रक्ट होता है तो उसको हम वैलिडिटी बोलते हैं। ठीक है, आंसर इज बिट ए। ए टेस्ट इज रिलायबल इफ डिफरेंट टीचर्स असेसिंग इट गिव द सेम मार्क्स, ये करेक्ट है, क्योंकि जो रिलायबल है गुड मेजर्स ऑफ टेस्ट, वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी, यूजेबिलिटी, तो बेसिकली जो रिलायबिलिटी है क्या है, एक स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, ठीक है, सपोज एक स्टूडेंट 80 मार्क्स का एग्जाम दिया, ठीक है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन से 80 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, उसको टीचर ए ने उसको मार्किंग किया, ठीक है, टीचर ए ने उसको मार्किंग किया और कुछ दिन के बाद उसी को फिर और कोई टीचर ने उसको मार्किंग किया, मगर क्या हुआ, वो मार्क सेम रहा, मार्क वो कंसिस्टेंट रहा, चेंज नहीं हुआ। और ये भी बोल सकते हो आप सेम टेस्ट को रिपीटेडली चेक करो। ओके, एक स्टूडेंट ने एग्जाम दिया, उसका टेस्ट कॉपी को आप रिपीटेडली चेक करने के बाद सेम मार्क मिला, ठीक है। तो और एक बार समझा देता हूँ जो रिलायबिलिटी है आपको, जैसे दिसंबर 1 में कॉपी को चेक किया गया, 72 मिला, दिसंबर 2 में चेक किया गया, कॉपी को लगभग सेम मार्क मिला, वही टेस्ट है, ओके, वही कॉपी है स्टूडेंट का, सेम कॉपी को डिफरेंट डेट में चेकिंग किया गया और मार्क सेम मिला। और ये भी है जो एमसीक्यू क्वेश्चंस होता है, बेसिकली मैं वही बताया, जो रिलायबल ज़्यादा होता है वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होता है, सब्जेक्टिव क्वेश्चंस में रिलायबिलिटी कम हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर जो एग्जामिनर है कि बायस के वजह से, ठीक है, उसके वजह से वो रिलायबिलिटी नहीं रहता है, डिफरेंट रहता है, मगर जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होता है और सेम कॉपी को आप रिपीटेडली चेक करो, आज चेक किया, फिर नेक्स्ट डे, सेकेंड डे, थर्ड डे, आपको सेम मार्क मिलेगा भाई, तो वहाँ पर परफॉर्मेंस कंसिस्टेंट हो जाता है, तो ये करेक्ट है। इफ द सेम टीचर असेसिंग द सेम क्वेश्चन एट डिफरेंट टाइमिंग्स, इफ द सेम टीचर असेसिंग द सेम क्वेश्चन एट डिफरेंट टाइमिंग्स एंड गिव द डिफरेंट मार्क्स, नो, ये रिलायबिलिटी नहीं है। जो है फर्स्ट वन ट्रू है, वो सेकेंड स्टेटमेंट क्या बोल रहा है कि सेम टीचर असेसिंग द सेम क्वेश्चन एट डिफरेंट टाइम्स एंड गिव द डिफरेंट मार्क्स, ये रिलायबिलिटी नहीं है। यदि सेम टीचर सेम क्वेश्चन को डिफरेंट टाइम में चेक करेगा और सेम मार्क देगा तब वो रिलायबल होगा और कंसिस्टेंट होगा, और फर्स्ट वन है, जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो करेक्ट है, क्योंकि टेस्ट इज रिलायबल, डिफरेंट टीचर्स असेसिंग इट गिव द सेम मार्क। देखिए, एक स्टूडेंट ने एग्जाम दिया
उसका कॉपी को डिफरेंट टीचर्स ने चेक किया मगर सेम मार्क दिया। क्या हुआ? सेम मार्क दिया, तो वो रिलायबल हो गया। ठीक है, वो टेस्ट रिलायबल और कंसिस्टेंट हो गया। तो यहाँ पर जो है आंसर बीट ए है। ठीक है, ओनली स्टेटमेंट फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू है। क्वेश्चन नंबर 8, टेस्ट आइटम शुड बी सच दैट ऑल द एग्जामिनीज शुड क्लियरली कॉम्प्रीहेंड। टेस्ट आइटम शुड बी सच दैट ऑल द एग्जामिनीज शुड क्लियरली कॉम्प्रीहेंड एज टू व्हाट प्रिसाइजली हैव बीन आस्क्ड टर्म्ड एज। इसमें क्या है कि टेस्ट में जो आइटम्स को लिया गया, जो एग्जामिनीज है बेसिकली द स्टूडेंट्स एक्चुअली दे कॉम्प्रीहेंड द आइटम्स प्रॉपरली, दे कैन अंडरस्टैंड द क्वेश्चन प्रॉपरली, प्रिसाइज मैनर में वो क्वेश्चन को समझा कि ये क्वेश्चन क्या पूछा है। ठीक है, जो टेस्ट को कंस्ट्रक्ट किया गया उसमें जो क्वेश्चंस दिया गया है बेसिकली, इसमें हम किसको इंपॉर्टेंस देंगे? एमसीक्यू क्वेश्चंस, राइट, क्वेश्चंस पूछा है। तो उसमें क्या है, जो एग्जामिनीज है उनको समझ में आ रहा है क्वेश्चंस कि क्या क्वेश्चन पूछा है, वो कंसाइज मैनर में वो क्वेश्चन को समझ रहे हैं। तो ये यहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी है। ठीक है, जो भी आइटम्स लेकर क्वेश्चन को कंस्ट्रक्ट जो किया गया है, क्वेश्चन को कंस्ट्रक्ट किया गया है उसमें जो क्वेश्चंस में जो आइटम्स है, तो जो एग्जामिनीज है कि स्टूडेंट्स है वो समझ रहे हैं हाँ ये क्वेश्चन पूछा है और क्वेश्चन का आंसर यही होगा। ठीक है, द टेस्ट आइटम्स शुड बी सच दैट ऑल द एग्जामिनर्स शुड क्लियरली कॉम्प्रीहेंड एज टू व्हाट प्रिसाइजली हैज बीन आस्क्ड टर्म्ड एज, राइट। तो आंसर इज बिट सी, इट इज ऑब्जेक्टिविटी। द टेस्ट कंटेन रियल लाइफ इम्प्लीकेशंस, रियल लाइफ इम्प्लीकेशंस एंड द स्कोरर कैन लर्न व्हाइल गिविंग द टेस्ट, इट इज रिलेटेड टू व्हिच फीचर ऑफ ए गुड टेस्ट। रियल लाइफ एक्चुअली आप टेस्ट में जो आइटम्स पूछा गया है, टेस्ट में जो क्वेश्चंस पूछा गया है वो बेसिकली आपका रियल लाइफ को प्रभावित करता है। ठीक है, तो एंड द स्कोरर कैन लर्न, आप कुछ लर्न कर रहे हो। जो टेस्ट का कंस्ट्रक्शन है, टेस्ट में जो आइटम्स है उसमें आप कुछ लर्न कर रहे हो। ओके, जो कुछ रियल लाइफ जो क्वेश्चंस है वो डायरेक्टली वो प्रभाव डालता है आपका लाइफ के ऊपर। तो ये जो है ये यूजेबिलिटी, आंसर इज बिट डी, द टेस्ट कंटेन रियल लाइफ इम्प्लीकेशंस एंड द स्कोरर कैन लर्न व्हाइल गिविंग द टेस्ट। आप जब टेस्ट में जो आइटम्स पूछा गया है उसमें आप कुछ लर्न कर रहे हो, तो तब ये जो मेजर्स ऑफ ए गुड टेस्ट में इसको यूजेबिलिटी कहा जाता है, इसको यूटिलिटी कहा जाता है, यूजेबिलिटी और यूटिलिटी कहा जाता है, क्योंकि हम जो टेस्ट आइटम से हम लर्न कर रहे हैं। ठीक है, तो आंसर इज बी डी। यहां पर ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टेकिंग टेस्ट फॉर टीचर्स, टीचर्स के लिए जब टेस्ट कंस्ट्रक्ट होता है, एडमिनिस्टर होता है और टीचर्स उसको चेकिंग करते हैं, तो क्या ऑब्जेक्टिव्स होता है टेस्ट का फॉर टीचर्स? हेल्प इन नोइंग परफॉर्मेंस, वो स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को इजीली जज करते हैं। एक लेसन की एक यूनिट खत्म हो गया, टीचर ने टेस्ट कंडक्ट किया और स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को जज किया। हेल्प इन डायग्नोसिस, आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एवरी लेसन एंड एवरी यूनिट द टीचर कंडक्ट टेस्ट एंड डिटेक्ट द वीकनेस एंड स्ट्रेंथ ऑफ द स्टूडेंट्स। The teachers actually they detect the weakness of the students and then work out on it. वो diagnose कर दिया कि इसी area में actually the particular student weak है, तो उसी के ऊपर workout किया गया और remedial measures लिया गया improvement के लिए। Helps in remedial measure, suitable teaching method। कभी कभी क्या है, test conduct हो गया, होने के बाद टीचर्स स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को जज करते हैं, कभी कभी परफॉर्मेंस अच्छा नहीं होता है, तब वहाँ पर क्या होता है कंक्लूजन कि जो टीचिंग मेथड था वो ठीक नहीं था। इन व्हाट वे एक्चुअली द टीचर्स एक्चुअली
they taught to the students, actually that method was not correct one. So after it means conducting the test, the teachers actually basically they judge the performance of the students and then they take the method whether the teaching, what type of teaching methods used by the teachers, whether these teaching methods actually basically we are beneficial or not. Sometimes वो teacher डिटेक्ट कि जो method use किया गया वो method अच्छा नहीं था, तो उसके वजह से students का performance इतना अच्छा नहीं हुआ. Helps in knowing the progress of learning. तो कैसे students actually test के बाद students कैसे progress कर रहे हैं, ठीक है, वो कितना learn किया, वो किस level में है, तो वो teachers जज करते हैं और उसके हिसाब से ऑन दिस बेसिस एक्चुअली दे ट्राई टू इम्प्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स. ये जो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टेकिंग टेस्ट है फॉर टीचर्स. अभी स्टूडेंट्स के लिए टेस्ट कंडक्ट किया जाता है किस उद्देश्य से किया जाता है स्टूडेंट्स के लिए, फॉर व्हाट रीजन एक्चुअली द टेस्ट इज कंडक्टेड, एंड इन दिस केस एक्चुअली स्टूडेंट्स आई डी यू सी रिवील देयर डेप्थ ऑफ नॉलेज. कितना नॉलेज, नॉलेज के वो पर्टिकुलर जो कंटेंट है कि लेसन है, कंप्लीट हुआ, टेस्ट हुआ, उसमें इजीली डिटेक्ट हो जाएगा. एक स्टूडेंट डिटेक्ट करेगा कि मेरा कितना डेप्थ है. ओके, व्हाट इज माय डेप्थ ऑन द कंटेंट, व्हाट इज माय डेप्थ ऑन द यूनिट. रिवील द स्ट्रांग एंड वीक पॉइंट्स, वो स्टूडेंट भी डिटेक्ट कर सकता है, उसका स्ट्रांग पॉइंट्स और वीक पॉइंट्स को डिटेक्ट कर सकता है, और जहाँ पर वीक पॉइंट्स है उसके ऊपर वो वर्कआउट करता है इंप्रूवमेंट के लिए. एकेडमिक स्ट्रीम भी चूज होता है टेस्ट की वजह से, वो स्टूडेंट एक्चुअली चूज करता है कि मैं आर्ट्स की, साइंस की, कॉमर्स कौन सा स्ट्रीम में चूज करूँगा. हार्ड वर्क, टेस्ट की वजह से जब परफॉर्मेंस थोड़ा कम हो जाता है, व्हेन द परफॉर्मेंस इज बिलो द एक्सपेक्टेशन लेवल, तब वो स्टूडेंट क्या करता है ना, थोड़ा परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए ही अस पुट हार्ड लेवल. प्रोवाइडिंग ए मेथड ऑफ अवार्ड्स एंड रिकॉग्नाइजेशन, टेस्ट की वजह से अवार्ड मिलता है, रैंक मिलता है, रैंक जब रैंक आ जाता है तब रिवार्ड का बात आ जाता है. तो ये सब ऑब्जेक्टिव्स ऑफ टेकिंग टेस्ट फॉर स्टूडेंट्स. अभी देखेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए गुड टेस्ट. तो कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ ए गुड टेस्ट इसके ऊपर देखेंगे. फर्स्ट वन, वैलिडिटी. वैलिडिटी इट रिफर्स टू द एक्सटेंट टू व्हिच अ टेस्ट मेजर्स व्हाट इट एक्चुअली विशेस टू मेजर. टेस्ट क्या चाहता है, टेस्ट पे बिफोर द टेस्ट एक्चुअली हम ये डिटेक्ट करेंगे कि ये टेस्ट को क्यों कंडक्ट किया जा रहा है, हम क्या इससे मेजर करेंगे, ठीक है. तो हम ये प्री डिटरमाइंड है, तो प्री डिटरमाइंड जब जस्ट बिफोर द टेस्ट हमको डिटेक्ट करना है कि फॉर व्हाट रीजन एक्चुअली द टेस्ट इज गोइंग टू कंडक्ट, वट टाइप ऑफ क्राइटेरिया एक्चुअली वी कैन मेजर थ्रू टेस्ट, तो तब टेस्ट वैलिडिटी हो जाता है. सपोज वी वॉन्ट टू नो वेदर ए न्यूमरिकल रीजनिंग टेस्ट इज वैलिड, कब न्यूमरिकल रीजनिंग टेस्ट इज वैलिड होगा, इफ इट रियली मेजर्स द रीजनिंग एबिलिटी. न्यूमरिकल रीजनिंग टेस्ट कब वैलिड होगा, जब वो रियली एक्चुअली वो रीजनिंग एबिलिटी, स्टूडेंट्स का रीजनिंग एबिलिटी को मेजर करेगा, तब वो वैलिड होगा. हम ये बोल दिए कि टेस्ट है न्यूमरिकल रीजनिंग टेस्ट है, तो न्यूमरिकल रीजनिंग टेस्ट कब वैलिड होगा, जब वो एक्चुअली रीजनिंग, स्टूडेंट्स का रीजनिंग एबिलिटी को जज करेगा, तभी वो टेस्ट क्या होगा ना, वैलिड होगा, ठीक है. जैसे मैं बोलता हूँ, आप सपोज हम पेडागोजी के ऊपर क्वेश्चन फ्रेम कर रहे हैं, चाइल्ड एंड पेडागोजी के ऊपर हम क्वेश्चन फ्रेम कर रहे हैं, और उसमें हम जीके क्वेश्चन देंगे, हम एरिथमेटिक देंगे, ठीक है, हम चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी के ऊपर क्वेश्चन कर रहे हैं, मगर उसमें हम एरिथमेटिक जनरल अवेयरनेस का क्वेश्चन डाल रहे हैं, क्या वो वैलिड होगा, वो वैलिड नहीं होगा, क्योंकि हमारा जो पैटर्न है वो चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी है. हम बेसिकली ये डिटेक्ट करना चाहते हैं कि ये जो हम टेस्ट कंडक्ट कर रहे हैं चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी, उसमें स्टूडेंट्स का कितना नॉलेज है, मगर उसमें हम जीके क्वेश्चन डालेंगे, एरिथमेटिक डालेंगे कि रीजनिंग डालेंगे, तो ये तो वैलिड नहीं हुआ ना, क्योंकि हम
किसके ऊपर एक्चुअली चाइल्ड का एबिलिटी को मेजर करना चाहते हैं ना, बेसिकली एजुकेशनल एप्टीट्यूड के ऊपर। मगर वहाँ पर हम जनरल अवेयरनेस, एरिथमेटिक और इफेंस रीजनिंग डाल दिया, तो वैलिडिटी तब होगा जब हम जो मेज़र किया है कि ये हम मेज़र करेंगे उसके हिसाब से टेस्ट को कंस्ट्रक्ट किया गया, ओके, तब वो वैलिड होगा। एक एग्जांपल भी दिया। नेक्स्ट वन रिलायबिलिटी। रिलायबिलिटी क्या है? इट मीन्स द कंसिस्टेंसी ऑफ ए मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। एग्जांपल दिया है राम स्कोर्स 50, ए टेस्ट इज एडमिनिस्टर्ड इन इंग्लिश टू द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सिक्स। एक स्टूडेंट क्लास सिक्स में था, ओके, उसके लिए क्या किया गया ना, इंग्लिश एग्जाम कंडक्ट किया गया, उसको स्कोर मिला 50। आफ्टर ए फ्यू डेज द सेम टेस्ट इज एडमिनिस्टर्ड। कुछ दिन के बाद फिर सेम टेस्ट वो दिया और फिर वो 50 रखा। यहाँ पर टेस्ट रिलायबल हो गया। कि ये भी बोल सकते हो कि एक स्टूडेंट ने टेस्ट दिया और उसको डिफरेंट टीचर्स ने असेस किया और सभी ने सेम मार्क दे दिया। टीचर ए ने 70 दिया, टीचर बी ने 70 दिया, टीचर सी ने 70 दिया, टीचर डी ने 70 दिया। डिफरेंट टीचर्स चेक द टेस्ट कॉपी ऑफ द पर्टिकुलर स्टूडेंट एंड गिव द सेम मार्क, तो वहाँ पर वो रिलायबल हो गया टेस्ट, वहाँ पर टेस्ट कंसिस्टेंट हो गया, ठीक है, राइट। नेक्स्ट थर्ड मेजर ऑब्जेक्टिविटी। मैं बताया था ऑब्जेक्टिविटी, ऑब्जेक्टिविटी ऑफ ए टेस्ट रिफर्स टू टू aspects, एक आइटम ऑब्जेक्टिविटी, स्कोरिंग ऑब्जेक्टिविटी। और आपको याद रखना है कि जो रिलायबिलिटी है बेसिकली MCQ क्वेश्चंस के ऊपर ज़्यादा रिलायबल होना चाहिए, क्योंकि सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होगा और डिफरेंट एवेल्युएटर्स ने उसको चेक करेंगे, तो डेफिनेटली उनका जो मार्क रहेगा वो डिफरेंट रहेगा, क्योंकि वहाँ पर पैटर्न जो है सब्जेक्टिव है। मगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस है और डिफरेंट एग्जामिनर्स वो टेस्ट कॉपी को चेक करेंगे और सेम मार्क असाइन करेंगे। तो जो ऑब्जेक्टिविटी है वो आइटम ऑब्जेक्टिविटी एंड स्कोरिंग ऑब्जेक्टिविटी। बाय आइटम ऑब्जेक्टिविटी वी मीन दैट द आइटम्स ऑफ द टेस्ट मस्ट नीड ए डिफरेंट सिंगल आंसर। इफ द आंसर इज स्कोर्ड बाय डिफरेंट एग्जामिनर्स द मार्क वुड नॉट वेरी। डिफरेंट एग्जामिनर्स ने वो आंसर को चेक करेंगे मगर मार्क वेरी नहीं करेगा। तो यहाँ पर ऑब्जेक्टिविटी क्या है भाई, है एक स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिया और उसको टू टीचर्स ने उसको चेक किया, तो यहाँ पर जैसे इतना वेरी नहीं करेगा। एक सपोज 70% दिया, एक लगभग 71%, एक जो 1% वेरी करेगा तो उसमें कोई फर्क नहीं है। यहाँ पर टेस्ट ऑब्जेक्टिव हो गया क्योंकि सेम स्टूडेंट का कॉपी को दो एग्जामिनर ने चेक किया और जो स्कोर दिया उसमें इतना वेरी नहीं है, थोड़ा जो वेरी है वो थोड़ा स्लाइट डिफर करता है, ओनली 1%, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये तब ये टेस्ट ऑब्जेक्टिव हो जाता है, समझ में आ रहे हैं? तो वही है, द आंसर इज स्कोर्ड बाय डिफरेंट एग्जामिनर्स। तो डिफरेंट एग्जामिनर्स जो आंसर जो मार्क देंगे वो इतना वेरी नहीं करेगा, वेरी थोड़ा करेगा पर वेरी ज़्यादा वेरी नहीं करेगा, तब टेस्ट ऑब्जेक्टिव हो जाता है। और जो है बहुत इंपॉर्टेंट है यूटिलिटी और यूजेबिलिटी। यूटिलिटी और यूजेबिलिटी क्या है, जब टेस्ट कंडक्ट होता है ये डिटेक्ट होता है कि जो एग्जामिनीज है, कि जो स्टूडेंट्स है वो टेस्ट को कुछ लर्न करते हैं कि नहीं, वो इम्पोर्टेंट है। हाँ, एक टेस्ट को कंस्ट्रक्ट किया गया और वो उससे क्या हुआ ना, टेस्ट के वजह से स्टूडेंट्स वो कुछ लर्न किया, वो ये है द टेस्ट कंटेन रियल लाइफ इम्प्लीकेशंस। जो टेस्ट में जो आइटम्स आया था, जो क्वेश्चंस था, वो एक्चुअली रियल लाइफ इम्प्लीकेशन से एक्चुअली वो उससे कुछ स्टूडेंट्स कुछ लर्न किया, स्टूडेंट्स को जो चाहिए उसको मिला वो क्वेश्चन में, द स्कोरर कैन लर्न व्हाइल गिविंग द टेस्ट। तो ये है यूटिलिटी और यूजेबिलिटी। तो फोर थिंग्स है मेजर्स ऑफ ए गुड टेस्ट, एक है वैलिडिटी, रिलायबिलिटी, ऑब्जेक्टिविटी एंड फोर्थ वन यूटिलिटी और यूजेबिलिटी। यूटिलिटी और यूजेबिलिटी में वो कितना हेल्पफुल रहा, टेस्ट में जो आइटम्स आया, सो बेसिकली द आइटम्स ऑफ द टेस्ट, ओके, बेसिकली
from these items actually the students they learn something. What they need actually they got from the test, right? वो utility और usability आ गया, ठीक है. Question number 10, which among these is not the characteristics of a good test? Validity, reliability, objectivity, durability, durability. वो measures of a good test में नहीं है. Features, characteristics of a good test चार है. Validity, reliability, objectivity. Fourth one, utility और usability. Fourth one नहीं है. Answer is B, D. ठीक है. Answer is B, D. Question number 11. Why test should be good? It helps in selecting relevant teaching methods. Correct है. It helps in remedial measures. It helps on knowing performance. All of the above. Answer है all of the above. तब एक test को हम good बोलते हैं. It helps in selecting relevant teaching methods. क्योंकि उसके वजह से ये for teachers actually. For teachers. तो test के वजह से actually जब students का performance को teacher ने judge किया तब वो देखा कि सपोज परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, वो ये सोचा कि मेरा जो टीचिंग मेथड था वो सही नहीं था, तो वो टीचिंग मेथड को चेंज कर देता है. रिमेडियल मेजर्स, हम वीक एरियाज को आराम से डिटेक्ट कर सकते हैं टेस्ट की वजह से, और उसके लिए हम रिमेडियल मेजर्स कंडक्ट करते हैं. ओके, स्टूडेंट्स का इम्प्रूवमेंट के लिए परफॉर्मेंस भी हम जज करते हैं. एक अच्छा टेस्ट जो होता है उसे हम स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को जज करते हैं. तो ऑल ऑफ द अबव. आंसर इज बी डी. A test must assess what it intended to assess. It is validity, reliability, objectivity, durability. It is validity. ठीक है. What it intended to assess. वो क्या assess करना चाहता है test में. उसी तरीके का items को लिया जाता है. First हम predetermine way में क्या हम detect करेंगे, किस लिए test conduct किया जाएगा, हम क्या measure करेंगे. उसी तरीके से हम जो कंस्ट्रक्ट करेंगे टेस्ट को, उसमें उस तरीके का आइटम्स देंगे जो हम चाहते हैं वो मेजर आराम से हो पाएगा. तो वैलिडिटी हो गया. आंसर इज बी डी. डिफरेंट टाइप्स ऑफ टेस्ट है थोड़ा देखेंगे. यहाँ पर अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट, यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेरिकन साइकोलॉजिस्ट रॉबर्ट ग्लेजर हैज क्लासिफाइड मेजरमेंट इनटू टू टाइप्स. जो रॉबर्ट ग्लेजर है वो टू टाइप्स, ओके, क्लासिफाइड मेजरमेंट इन टू टाइप्स. वन इज क्राइटेरियन, अनदर वन इज नॉर्म रिफरेंस टेस्ट. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है. तो रॉबर्ट ग्लेजर हो गया, यहाँ पर एक वन मार्क क्वेश्चन हो गया. नॉर्म जो क्लासिफाइड किए थे मेजरमेंट को टू टाइप में, एक नॉर्म रिफरेंस. नॉर्म रिफरेंस क्या है, जब कंपेयर किया जाता है रिलेटिवली. व्हेन वी कंपेयर द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स, व्हेन द परफॉर्मेंस ऑफ वन स्टूडेंट कंपेयर विद अदर स्टूडेंट्स, एक स्टूडेंट का परफॉर्मेंस को अदर स्टूडेंट का परफॉर्मेंस के साथ जब हम कंपेयर करेंगे तो वो रिलेटिव हो गया. तो हम ये बोलते हैं कि रिलेटिवली द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स कैन बी मेजर्ड, इट इज नॉर्म रिफरेंस टेस्ट. वही दिया है, रिलेटिव एबिलिटी ऑफ ए स्टूडेंट इन सब्जेक्ट. रिलेटिव मीन्स कंपेरिजन. द सब्जेक्ट इज मेजर्ड, कंपेयर द परफॉर्मेंस ऑफ वन स्टूडेंट विद अदर्स. ये बहुत इंपॉर्टेंट है. जब हम कंपेयर करेंगे रिलेटिवली, रिलेटिव कब आता है, जब हम कंपेयर करते हैं एक स्टूडेंट का परफॉर्मेंस को अदर स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस के साथ हम कंपेयर करते हैं, वो है वही है. ओके, रिलेटिवली वी कंपेयर द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स, नॉर्म रिफरेंस टेस्ट. अनदर वन है क्राइटेरियन, CRT. तो क्राइटेरियन, एक क्राइटेरिया हम रखते हैं. जैसे हमारा 33% है CBSE में, तो क्राइटेरिया क्या है ना, 33% पास मार्क है, बिलो 33% फेल है, अबोव 33% पास है. कि और एक क्राइटेरिया है कि जो अबोव 90 ग्रेड ए है, अबोव 90 ग्रेड ए. तो ये जो क्राइटेरिया फिक्स होता है, इस क्राइटेरिया के हिसाब से हम जब जो स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को जज करते हैं. तो रियल नॉलेज ऑफ स्टूडेंट इन सब्जेक्ट इज मेजर्ड ऑन सर्टन क्राइटेरिया के हिसाब से हम जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट में स्टूडेंट्स का नॉलेज को हम मेजर करते हैं. CRT कंपेयर ए पर्सन्स नॉलेज और स्किल्स अगेंस्ट ए प्री डिटरमाइंड स्टैंडर्ड लर्निंग गोल परफॉर्मेंस लेवल और अदर क्राइटेरिया. मैं जैसे क्राइटेरिया जो फिक्स के बारे में बताया कि जैसे अबोव 60% है फर्स्ट क्लास होगा, एक क्राइटेरिया फिक्स होता है.
उस क्राइटेरिया के हिसाब से हम स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को मेजर करते हैं। तो दो प्रकार का है जो रॉबर्ट ग्लेजर दिए थे, ओके, मेजरमेंट टू टाइप्स, वन इज द नॉर्म रिफरेंस टेस्ट, नॉर्म रिफरेंस टेस्ट INRT, और एक है CRT, क्राइटेरियन रिफरेंस टेस्ट। समझ में आ गया? चलो अदर चीज को चलेंगे, प्रोफिशियंसी टेस्ट। प्रोफिशियंसी टेस्ट मेजर्स ऑन इंडिविजुअल्स एबिलिटीज एंड स्किल्स इन ए डोमेन और ए सब्जेक्ट टू नो हाउ वेल ही और शी हैज लर्न्ड, अंडरस्टूड एंड इंटरनलाइज्ड द रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स एंड प्रिंसिपल्स। यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है, असेस ए स्टूडेंट स्किल्स। हम स्टूडेंट का स्किल को मेजर करेंगे, किसमें? रीडिंग में, राइटिंग में, लिसनिंग में, स्पीकिंग में, वोकैबुलरी में। यहाँ पर यह टेस्ट को प्रोफिशिएंसी कहा जाता है। जब हम स्टूडेंट का स्किल को डिफरेंट एरियाज में मेजर करेंगे, रीडिंग स्किल, राइटिंग के ऊपर की लिसनिंग, की स्पीकिंग, की वोकैबुलरी, उसके ऊपर जब हम स्टूडेंट्स का स्किल को मेजर करेंगे, वो प्रोफिशिएंसी टेस्ट है। ठीक है, तो जो फास्ट सेंटेंस है उसको आपको अच्छे से याद रखना है। प्रोफिशिएंसी टेस्ट मेजर्स ऑन इंडिविजुअल्स एबिलिटीज एंड स्किल्स इन ए डोमेन और सब्जेक्ट टू नो हाउ वेल ही और शी हैज लर्न्ड, अंडरस्टूड एंड इंटरनलाइज द रिलेटेड कॉन्सेप्ट्स एंड प्रिंसिपल्स। ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे अचीवमेंट टेस्ट। अचीवमेंट टेस्ट जो होता है, बेसिकली एन अचीवमेंट टेस्ट इज डिजाइन टू मेजर स्टूडेंट्स अचीवमेंट इन द टॉपिक्स टॉट टू देम इन ए गिवन पीरियड ऑफ टाइम। हम स्टूडेंट्स का अचीवमेंट को मेजर करते हैं। एक टॉपिक खत्म हुआ, हम टेस्ट को कंस्ट्रक्ट करेंगे और स्टूडेंट का अचीवमेंट को हम मेजर करेंगे कि कितना स्टूडेंट ने अचीव किया, कितना वो टॉपिक के ऊपर वो लर्न किया, वो टॉपिक में वो जो लर्न किया तो उससे उसको माने इट मीन्स वो कहाँ पर उसका स्किल पावर है, कहाँ पर उसका एफिशिएंसी पावर है। हम ये चीज़ को जानने के लिए अचीवमेंट टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। बेसिकली जो अचीवमेंट टेस्ट होता है ये दिया है, द पर्पज ऑफ सच टेस्ट इज टू मेजर सम एस्पेक्ट ऑफ द इंटेलेक्चुअल कॉम्पिटेंस ऑफ लर्नर्स। जो लर्नर्स का जो कॉम्पिटेंस, जो इंटेलेक्चुअल एस्पेक्ट है, हम उसको इससे मेजर करते हैं। ये रिटन होगा और मे बी ओरल होगा। जैसे जो रिटन अचीवमेंट होता है, बेसिकली जो क्वेश्चंस होता है वो ऑब्जेक्टिव टाइप, ओके, वेरी शॉर्ट आंसर एंड लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस होता है। तो बेसिकली हम स्टूडेंट्स का अचीवमेंट को मेजर करते हैं, ओके, ऑन स्पेसिफिक एरिया वी वांट टू मेजर द अचीवमेंट ऑफ द स्टूडेंट। क्लियर? इसके लिए एक टेस्ट कंडक्ट किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर दिया है, यहाँ पर दो प्रकार का जो अचीवमेंट टेस्ट है वो टीचर मेड होगा और स्टैंडर्डाइज होगा। टीचर मेड होता है वो स्कूल लेवल में होता है, टीचर मेड स्कूल लेवल में होता है, ठीक है, और जो स्टैंडर्डाइज है वो बोर्ड लेवल में होता है। बेसिकली जैसे CBSE बोर्ड में अभी स्टैंडर्ड 12 स्टूडेंट्स एग्जाम देंगे, तो जितना स्कूल्स में जो जितना बच्चे हैं, ठीक है, जो स्टैंडर्ड 12 में हैं, जो दो स्कूल्स बेसिकली दे आर गेटिंग एफिलिएशन अंडर CBSE, तो उनका जो 12th क्लास की 10th क्लास का स्टूडेंट से बोर्ड एग्जाम देंगे उनके लिए एक स्टैंडर्ड पेपर सेट होता है, वो स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है। टीचर मेड टेस्ट आर डिजाइन टू असेस स्टूडेंट्स नॉलेज ऑफ द कंटेंट दैट द टीचर हैज टॉट टुडे। जो टीचर ने पढ़ाया है उसी के ऊपर एक टीचर मेड टेस्ट होता है, तो वो स्कूल में कन्फाइंड होता है। दीज आर कन्फाइंड टू स्पेसिफिक टीचर्स एंड देयर रिस्पेक्टिव स्टूडेंट्स। मगर जो स्टैंडर्डाइज टेस्ट होगा, मैं जैसे बताया एक बोर्ड, जैसे CBSE की ICSE, जो CBSE के अंडर जो जितना स्कूल है उनका जो 12 स्टूडेंट्स की 10 स्टूडेंट्स है वो बोर्ड एग्जाम देंगे, उनके लिए जो क्वेश्चन सेट होगा, जो टेस्ट कंस्ट्रक्ट होगा, वो स्टैंडर्डाइज है। समझ में आ गया? तो यहाँ पर कुछ एसेंशियल अचीवमेंट टेस्ट को याद कीजिए, कभी कभी क्वेश्चन दे देता है। एक है विक्सलर इंडिविजुअल अचीवमेंट टेस्ट, ठीक है, एक है विक्सलर इंडिविजुअल अचीवमेंट टेस्ट, और कि पी बॉडी इंडिविजुअल अचीवमेंट टेस्ट। ये दोनों को आपको याद रखना है, कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि इसमें कौन सा अचीवमेंट टेस्ट है। ठीक है, नेक्स्ट वन एप्टीट्यूड टेस्ट हम देखेंगे। ये जो एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, बेसिकली सपोज आप
इंजीनियरिंग एग्ज़ाम की मेडिकल एग्ज़ाम आप देना है आपको फ्यूचर में, तो पहले एक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, आपका एबिलिटी को जज किया जाता है कि आप जो फ्यूचर में आप जो कोर्स को अडॉप्ट करना चाहते हो तो क्या उसका एरिया के ऊपर आपका नॉलेज है। तो इसके लिए एक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, मेजर्स वेदर यू हैव द पोटेंशियल टू डेवलप स्किल्स, कि आपके पास क्या वो स्किल है जो फ्यूचर में आप वो कोर्स में इन्वॉल्व होना चाहते हो, वो है। इसके लिए एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। तो एप्टीट्यूड टेस्ट से पता चल जाता है कि हाँ ये स्टूडेंट फिट है मेडिकल, जैसे नीट का एग्जाम होता है तो आप क्वालिफाई करने के बाद आपका एडमिशन होता है, तो आप क्वालिफाई किया मीन्स इससे पता चलता है हाँ आपके पास एबिलिटी था, ठीक है आपके पास एबिलिटी है तो आप मेडिकल कोर्स कर सकते हो। वैसे ही आप IIT का आप एग्जाम दे रहे हो, आप उसमें क्वालिफाई करते हो तो उसमें एबिलिटी है आप इंजीनियरिंग कोर्स कर सकते हो IIT में, समझ में आ रहे। तो ये जो एप्टीट्यूड टेस्ट है पहले मेजर होता है कि आपके पास उतना पोटेंशियलिटी है कि नहीं, आपके पास उतना एबिलिटी है कि नहीं, ओके जो फ्यूचर कोर्स को आप अडॉप्ट करना चाहते हो कि उसके लिए आपके पास उतना स्किल है कि नहीं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। एन एप्टीट्यूड टेस्ट मेजर्स वेदर यू हैव द पोटेंशियल टू डेवलप स्किल्स इन द फ्यूचर इन स्पेसिफिक एरियाज। डिफरेंट एप्टीट्यूड टेस्ट को याद रखना है, डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट, वंडरलिक टेस्ट, ब्लूमबर्ग एप्टीट्यूड टेस्ट, तो ये तीनों को आपको याद रखना है। कुछ एग्जाम्पल दे दिया यहाँ पर, ओके ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैं एक एग्जाम्पल बताया कि आप मेडिकल कोर्स करना चाहते हो, कोई इंजीनियरिंग कोर्स करना चाहते हो, तो पहले एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, तो वो टेस्ट में आप क्वालिफाई करते हो तो वो कोर्स में आपका एडमिशन हो जाएगा। इंटेलिजेंट टेस्ट क्या है, करेंट कॉग्निटिव स्किल्स, आपका जो थिंकिंग स्किल्स है करेंट स्टेज में प्रेजेंट सिचुएशन में उसको मेजर किया जाता है, वो इंटेलिजेंस टेस्ट है, ठीक है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट चलेंगे एप्टीट्यूड टेस्ट। ये एप्टीट्यूड टेस्ट में क्या है, मेजर हाउ एन इंडिविजुअल फील्स अबाउट ए पर्टिकुलर फिनोमेनन, तो पर्टिकुलर फिनोमेनन के ऊपर क्या इंडिविजुअल फील करता है। यहाँ पर दिया है जॉब, सम इवेंट, ए प्लेस, ए पर्सन और सम ऑब्जेक्ट, तो ये जो फिनोमेनन से उसमें वो पर्टिकुलर इंडिविजुअल क्या फील करता है, फील अबाउट द जॉब, फील अबाउट इवेंट। आपको एक जॉब के बारे में आप सोच रहे हो, क्या आपका फीलिंग्स है कि एक इवेंट है, सम इवेंट है, आप उसके बारे में क्या सोच रहे हो, कि एक प्लेस है, आप उसके बारे में क्या फील कर रहे हो, कि एक पर्सन है तो वो पर्सन को देखकर आप क्या फील कर रहे हो, तो ये सब आ जाता है। तो इससे ये जो टेस्ट कंडक्ट किया जाता है हम ये सब पता कर लेंगे कि जो इंडिविजुअल का फीलिंग क्या है अबाउट ए पर्टिकुलर फिनोमेनन। तो यहाँ पर जो है डायरेक्ट मेजरमेंट थ्रू लिकर्ट स्केल एंड सेमांटिक डिफरेंशियल टेक्निक्स, इनडायरेक्ट मेजरमेंट थ्रू प्रोजेक्टिव टेक्निक्स, तो ये दोनों को आपको याद रखना है कि डायरेक्ट मेजरमेंट थ्रू लिकर्ट स्केल एंड सेमांटिक डिफरेंशियल टेक्निक्स, एंड सेकेंड वन इनडायरेक्ट मेजरमेंट थ्रू प्रोजेक्टिव टेक्निक्स, ठीक है। तो आपका एटीट्यूड क्या है, आपका फीलिंग क्या है अबाउट द फिनोमेनन, अबाउट द ऑब्जेक्ट, वो ये टेस्ट से हम मेजर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट डायग्नोस्टिक टेस्ट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये तो होता रहता है आफ्टर कंप्लीशन ऑफ एवरी यूनिट एंड एवरी लेसन, द टीचर कंडक्ट द टेस्ट एंड डिटेक्ट द वीक एरिया, डिटेक्ट द स्ट्रॉन्ग एंड वीक एरिया ऑफ द स्टूडेंट्स। बेसिकली द टीचर्स दे वॉन्ट टू डिटेक्ट द वीक एरिया ऑफ द स्टूडेंट्स, ये है डायग्नोसिस। तो वीक एरिया को वो डिटेक्ट करके उसके ऊपर वो वर्कआउट करते हैं, रिमेडियल मेजर्स कंडक्ट होता है, देन रिमेडियल मेजर्स ओके बेसिकली कंडक्टेड बाय द टीचर्स टू इम्प्रूव द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स, तो वो है डायग्नोस्टिक टेस्ट। इट इज यूज्ड टू डिटरमाइन द एक्सटेंट ऑफ ए स्टूडेंट्स नॉलेज एंड टू आइडेंटिफाई एनी पोटेंशियल लर्निंग गैप्स, क्या लर्निंग गैप है वो टेस्ट से पता चल जाता है कि ये लर्निंग गैप है, उसके ऊपर वर्कआउट किया जाता है। ये डायग्नोस्टिक टेस्ट इन एजुकेशन इज अ सॉर्ट ऑफ प्री एवेल्युएशन दैट एनेबल्स द इंस्ट्रक्टर टू लर्न द एक्सटेंट ऑफ द स्टूडेंट्स सब्जेक्ट मैटर नॉलेज, इट रिवील्स द वीक एरियाज ऑफ स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस, इट इज द टेस्ट बाय विच द प्रॉब्लम्स ऑफ द स्टूडेंट्स आर सिलेक्टेड, क्या प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम को हम डिटेक्ट करते हैं।
the medium of this test is multiple choice questions. Through this, the problems of the students are diagnosed. Hence, it is called diagonal. तो basically जो multi MCQs होता है, वो basically MCQs को assess किया जाएगा और उसमें स्टूडेंट को डायग्नोज किया जाएगा और उसके बाद रिमेडियल मेजर्स दिया जाएगा स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने के लिए, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो एग्ज़ाम होता है बेसिकली वीक एरिया को डिटेक्ट करता है कि स्टूडेंट्स का वीक एरिया क्या है, ठीक है। और नेक्स्ट वन है पर्सनालिटी टेस्ट। पर्सनालिटी टेस्ट आर डिजाइन टू सिस्टमेटिकली एलिसिट इंफॉर्मेशन अबाउट ए पर्सन्स मोटिवेशन क्या है, प्रिफरेंस क्या है, इंटरेस्ट, इमोशनल मेकअप, स्टाइल ऑफ इंटरेक्टिंग विद पीपल एंड सिचुएशंस। ये जो पर्सनालिटी टेस्ट होता है हम उसे क्या निकालते हैं, ये जो टेस्ट होता है उसमें क्या निकालेंगे कि पर्सन का मोटिवेशन क्या है, उसका प्रिफरेंस क्या है, उसका इंटरेस्ट क्या है, ओके, उसका जो स्टाइल जो इंटरेक्ट करता है वो लोगों से, उसका स्टाइल ऑफ इंटरेक्शन क्या है, तो ये सब पर्सनालिटी टेस्ट में हम मेजर करेंगे। तो कॉमनली यूज्ड पर्सनालिटी टेस्ट इंक्लूड मायर्स ब्रिग्स टाइप इंडिकेटर MBTI, मायर्स ब्रिग्स टाइप इंडिकेटर, और एक है मिनेसोटा मल्टीफेजिक पर्सनालिटी इन्वेंटरी MMPI, ये भी एक पर्सनालिटी टेस्ट है। एंड द 16 पर्सनालिटी फैक्टर क्वेश्चन है, और एक थेमाटिक अप्रिसिएशन टेस्ट, और एक है रोर्सचा और इंक ब्लॉट टेस्ट, ये सब याद रखना है, ये सब पर्सनालिटी टेस्ट के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, उसको थोड़ा याद करना है। तो ये टेस्ट से हमको बेसिकली जो जो पर्सन का मोटिवेशनल लेवल को हम मेज़र करेंगे कि वो क्या प्रीफर करता है, उसका इंटरेस्ट क्या है, वो उसका स्टाइल ऑफ इंट्रैक्शन क्या है, ये सब हम मेज़र करते हैं, ठीक है। प्लेसमेंट टेस्ट होता है, प्लेसमेंट टेस्ट जब एक बच्चा स्कूल में एंट्री होता है उसका टेस्ट लिया जाता है और टेस्ट से पता चल जाता है कि वो कौन सा क्लास में होना चाहिए, किस क्लास में उसको एडमिशन दिया जाएगा, तो भाई ये प्लेसमेंट टेस्ट, इट इज़ ऑल्सो इम्पोर्टेंट वन। प्लेसमेंट टेस्ट इज ए टेस्ट गिवन बाय स्कूल टू डिटरमाइन द एकेडमिक और स्किल लेवल ऑफ स्टूडेंट, स्पेशली ए न्यू स्टूडेंट, इन ऑर्डर टू प्लेस देम इन ए करेक्ट क्लास। तो जब वो स्कूल में एंट्री करते हैं उनके उनको ये जो प्लेसमेंट टेस्ट लिया जाता है और उनका जो स्टैंडर्ड है, उनका जो स्किल पावर है, मेजर किया जाता है और उसके बाद फिक्स किया जाता है कि एक क्लास में ये होना चाहिए, तो उस क्लास में उसको दाखिला दिया जाता है। एक है प्रोग्नोस्टिक टेस्ट, प्रेडिक्टिव इन नेचर, इट इज़ यूज टू प्रेडिक्ट फ्यूचर बिहेवियर, हम प्रेडिक्ट करेंगे कि फ्यूचर बिहेवियर क्या होगा ऑन द बेस ऑफ प्रेजेंट एबिलिटीज़ को मेजर करेंगे, ओके। ये जो प्रोग्नोस्टिक टेस्ट है प्रेजेंट एबिलिटीज़ को देखेंगे और हम प्रेडिक्ट करेंगे कि फ्यूचर में उसका बिहेवियर क्या होगा, प्रेडिक्ट फ्यूचर बिहेवियर ऑन द बेसिस ऑफ द प्रेजेंट एबिलिटीज़। प्रेजेंट एबिलिटीज़ को देखकर टेस्ट एक टेस्ट कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, उसके हिसाब से फिर हम देखेंगे कि फ्यूचर बिहेवियर कैसे होगा, तो उसके उसको हम प्रेडिक्ट करेंगे, तो वो है प्रोग्नोस्टिक टेस्ट, राइट। क्वेश्चन नंबर 13, विच इंस्ट्रूमेंट इज यूज फॉर मेजरिंग द सैंपल, ये बताया था, तो फॉर मेजरिंग द सैंपल ऑफ बिहेवियर मीन्स टेस्ट, आंसर इज डी। देखिए टेस्टिंग का जब मैं डेफिनेशन बताया था ये सेंटेंस रखा था, सैंपल ऑफ बिहेवियर, हु मेजर द टेस्ट मेजर द सैंपल ऑफ बिहेवियर, क्वेश्चन नंबर 13 आंसर इज बी डी। विच हैज द लीस्ट स्कोप, लीस्ट स्कोप में बताया था क्योंकि फास्ट टेस्ट है, फिर देन मेजरमेंट है, नहीं मेजरमेंट के बाद असेसमेंट है, देन अल्टीमेटली हम क्या करते हैं ना एवेल्युएशन, तो लीस्ट स्कोप किसका है, टेस्ट का लीस्ट स्कोप है, आंसर इज बी डी, राइट। 15, जो प्रोजेक्टिव टेक्निक का बात आता है आर बेसिकली यूज टू मेजर पर्सनालिटी, बहुत इजी है, जो प्रोजेक्टिव टेक्निक्स आता है बेसिकली वो क्या मेजर करता है ना पर्सन का पर्सनालिटी को मेजर करता है, आंसर इज बिट सी। क्वेश्चन नंबर 16, फ्रॉम द फॉलोइंग विच वन इज नॉट द टाइप ऑफ टेस्ट बाय पर्पोज, इज नॉट द टाइप ऑफ टेस्ट बाय पर्पोज, नॉर्म रिफरेंस क्राइटेरियन एसे टाइप स्टैंडर्डाइज, नॉर्म तो होता है, नॉर्म रिफरेंस में हम स्टूडेंट्स का
और परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं। तो बेसिकली वो रिलेटिवली कंपेयर द परफॉर्मेंस ऑफ द स्टूडेंट्स। क्राइटेरियन, एक क्राइटेरिया फिक्स किया जाता है, उसके हिसाब से फिर स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को मेजर किया जाता है, ऐसे टाइप नहीं है। और स्टैंडर्डाइज टेस्ट होता है, मैं जैसे बताया जो बोर्ड एग्जाम होता है और वहाँ पर स्टैंडर्ड क्वेश्चन पेपर सेट किया जाता है, और जो बोर्ड एग्जाम देते हैं पर्टिकुलर बोर्ड में, सीबीएसई में कि आईसीएसई में कि अदर स्टेट बोर्ड में, ओके, उनका परफॉर्मेंस को जज किया जाता है। तो यहाँ पर इज नॉट द टाइप ऑफ टेस्ट, पर्पोज के हिसाब से ऐसे टाइप टेस्ट नहीं है। तो आंसर इज बिट सी। 17, विच इज द टाइप ऑफ द टेस्ट बाय मेथड, ऑब्जेक्टिव, क्राइटेरियन। क्राइटेरियन तो बाय मेथड तो क्राइटेरियन नहीं है, ठीक है, क्राइटेरियन नहीं है, नॉर्म रिफरेंस नहीं है, स्टैंडर्डाइज नहीं है। तो टाइप ऑफ टेस्ट बाय मेथड इज ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट। आंसर इज बिट ए। 18, इन विच टाइप ऑफ टेस्ट द एनालिसिस ऑफ आइटम इज नेसेसरी। एनालिसिस, जब किस टेस्ट में एक्चुअली आइटम को एनालिसिस किया जाता है, वो है स्टैंडर्डाइज टेस्ट। जो आंसर है बिट ए, स्टैंडर्डाइज टेस्ट, ठीक है। स्टैंडर्डाइज टेस्ट में एक्चुअली आइटम को एनालिसिस किया जाता है कि बेसिकली जो क्वेश्चन जब कंस्ट्रक्ट होगा, जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो क्वेश्चन को कंस्ट्रक्ट करते हैं, वो थोड़ा एनालाइज करते हैं कि कितना अंडरस्टैंडिंग लेवल, कितना नॉलेज लेवल, कितना अंडरस्टैंडिंग लेवल, कितना एप्लीकेशन लेवल, राइट। तो वो डिटेक्ट करते हैं बेसिकली नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग, स्किल, एप्लीकेशन। अभी एनईपी में कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन होगा, कितना वेरी शॉर्ट आंसर होगा, कितना शॉर्ट आंसर होगा, ठीक है, और कितना लॉन्ग आंसर होगा, वो उसको एनालाइज करके स्टैंडर्डाइज टेस्ट किया जाता है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम के लिए एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन सेट होता है, नहीं स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को जज करने के लिए। तो बेसिकली एनालिसिस ऑफ आइटम वो स्टैंडर्डाइज टेस्ट है। आंसर इज बी ए। 19, इन विच टाइप ऑफ टेस्ट द स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस इज कंपेयर्ड। अभी मैं बताया था द स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस इज कंपेयर्ड विद अदर स्टूडेंट्स, इट इज नॉर्म रिफरेंस टेस्ट। आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन नंबर 20, विच स्केल इज यूज फॉर एटीट्यूड मेजरमेंट। एटीट्यूड मेजरमेंट के लिए हमको क्या स्केल चाहिए, ना लिकर्ट स्केल चाहिए, क्या चाहिए, लिकर्ट स्केल, ओके, एटीट्यूड को मेजर करने के लिए क्या हमारा फीलिंग है, ऑब्जेक्ट के ऊपर हमारा क्या फीलिंग है, तो उसी को जो हम बोलते हैं कि एटीट्यूड टेस्ट, ठीक है, तो वो लिकर्ट स्केल में मेजर होता है। क्वेश्चन नंबर 20, आंसर इज बिट बी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21, एप्टीट्यूड टेस्ट में बताया था, एप्टीट्यूड टेस्ट जो द स्टूडेंट, द पर्टिकुलर स्टूडेंट का एबिलिटी को जज किया जाता है कि फ्यूचर में जो वो उसका जो एम है, तो वो कोर्स के लिए, जो पर्टिकुलर कोर्स के लिए उसके पास उतना एबिलिटी है कि नहीं। मैं बताया कि जो एंट्रेंस एग्जाम होता है मेडिकल के लिए, कि बेसिकली इंजीनियरिंग के लिए कोर्स के लिए बेसिकली एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, जो क्वालिफाई नहीं करते हैं इससे पता चलता है उनके पास एबिलिटी नहीं है वो कोर्स को अडॉप्ट करने के लिए, जो क्वालिफाई करते हैं इससे पता चलता है कि ये स्टूडेंट के पास एबिलिटी है, ओके, वो कोर्स को परस्यू करने के लिए। तो एन एप्टीट्यूड टेस्ट इज यूज टू मेजर अटेंड एबिलिटी। आंसर इज बिट बी। नॉट प्रेजेंट अटेंडमेंट, पोटेंशियल एबिलिटी और ओवरऑल मेंटल एबिलिटी। एप्टीट्यूड टेस्ट इज यूज टू मेजर अटेंड एबिलिटी। आंसर इज बिट बी। नॉट पोटेंशियल एबिलिटी, अटेंड एबिलिटी। आंसर इज बिट बी। एनआरटी नॉर्म रिफरेंस टेस्ट इज यूजुअली नॉट यूज फॉर। एनआरटी जो नॉर्म रिफरेंस टेस्ट होता है, जिसमें हम स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं, सब्जेक्टिव आइटम होता है, ऑब्जेक्टिव आइटम होता है, द मेजर ऑफ अचीवमेंट हुई तो नॉर्मली हम मेजर करेंगे कि क्या अचीवमेंट लेवल है स्टूडेंट का, मगर मास्टरी टेस्टिंग डोमेन ये नहीं। एनआरटी इज यूजुअली नॉट यूज फॉर। आंसर इज बिट बी। मास्टरी टेस्टिंग डोमेन, इट इज नॉट यूजुअली नॉट यूज फॉर मास्टरी टेस्टिंग डोमेन। आंसर इज बिट बी। 23, फ्रॉम द फॉलोइंग व्हिच टाइप ऑफ टेस्ट एंड्स टू हैव द लोएस्ट रिलायबिलिटी। लोएस्ट मीन्स ऐसे टाइप, यहाँ पर जो दिया है ऐसे टाइप क्वेश्चन, वो रेस एक्चुअली लोएस्ट रिलायबल है, मैचिंग है, कंप्लीशन है, ट्रू फॉल्स है, सो एमसीक्यूज है, एमसीक्यू मोर रिलायबल है सब,
इससे टाइप बस सब्जेक्टिव लेस रिलायबल है, तो आंसर इज बिट ए। 24, इन आवर स्कूल मोस्ट ऑफ द टेस्ट यूज आर, जो मोस्ट ऑफ द टेस्ट होता है वो बेसिकली यहाँ पर देखिए आंसर इज बिट सी, अचीवमेंट टेस्ट होता है। ओके, स्कूल लेवल में एप्टीट्यूड पर्सनालिटी इंटेलिजेंस छोड़ दो, बेसिकली जो स्कूल लेवल में ज़्यादातर जो मोस्ट टेस्ट होता है वो अचीवमेंट टेस्ट होता है। ओके, अभी जो यूनिट टेस्ट अभी हो रहा है कि बेसिकली यूनिट टेस्ट है, पीरियोडिक रिटन टेस्ट है, अभी जो चल रहा है ये सब क्या है, ये सब अचीवमेंट टेस्ट है, स्टूडेंट का जो अचीवमेंट को मेजर करने के लिए ये टेस्ट सब कंडक्ट किया जाता है। आंसर इज बिट सी। 25, व्हाट इज द मेन पर्पज ऑफ क्लासरूम टेस्टिंग, रिपोर्टिंग टू पेरेंट्स, इंप्रूवमेंट इंस्ट्रक्शंस, मेजर टीचर्स इफेक्टिवनेस, कंपेयर स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस। जो मेन जो क्लासरूम में जो टेस्टिंग होता है मेन उसका पर्पज है क्या है ना, कंपेयर स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस। आंसर इज बिट डी। 26, व्हाट एन इंडिविजुअल कैन परफॉर्म इन द फ्यूचर इज बेसिकली मेजर्ड बाय, व्हाट एन इंडिविजुअल कैन परफॉर्म इन द फ्यूचर का बात आ जाता है ना, व्हाट एन इंडिविजुअल कैन परफॉर्म इन द फ्यूचर इज बेसिकली मेजर्ड बाय एप्टीट्यूड टेस्ट। आंसर इज बिट ए। वो कैसे परफॉर्म करेगा आगे में फ्यूचर में, तो वो अभी एप्टीट्यूड टेस्ट हो जाता है। एप्टीट्यूड टेस्ट में जो क्वालिफाई करता है, हम जानते हैं कि हाँ जो अभी जब वो क्वालिफाई किया तो वो कोर्स के लिए वो क्या है ना, फिट है, ठीक है, एप्टीट्यूड टेस्ट है। आंसर इज बिट ए। 27, एन एबिलिटी टेस्ट इंक्लूड्स एप्टीट्यूड इंटरेस्ट एंड इंटेलिजेंस, ये नहीं है, अचीवमेंट एप्टीट्यूड एंड इंटेलिजेंस ये करेक्ट है, एप्टीट्यूड एप्टीट्यूड एंड इंटरेस्ट ये नहीं है, अचीवमेंट एप्टीट्यूड एंड एप्टीट्यूड नहीं है, अचीवमेंट एप्टीट्यूड एंड इंटेलिजेंस एबिलिटी टेस्ट में आता है, अचीवमेंट टेस्ट एप्टीट्यूड टेस्ट एंड इंटेलिजेंस टेस्ट वो आता है एबिलिटी टेस्ट में। आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन 28, नॉर्म रिफरेंस टेस्ट आर बेसिकली डिजाइन टू रैंक पीपल्स एफोर्ट अचीवमेंट नॉलेज लर्निंग अचीवमेंट। आंसर इज बिट बी, अचीवमेंट, जो कंपेयर होता है स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को कंपेयर किया जाता है, तो स्टूडेंट्स का अचीवमेंट लेवल को कंपेयर किया जाता है। नॉर्म रिफरेंस आर बेसिकली डिजाइन टू रैंक पीपल्स अचीवमेंट। आंसर इज बिट बी। क्वेश्चन 29, विच इज द फाइनल प्रोडक्ट ऑफ मेजरमेंट, फाइनल प्रोडक्ट, इनिशियल प्रोडक्ट क्या था, हाउ टू मेजर, इनिशियल प्रोडक्ट था, हाउ टू मेजर ये था इनिशियल स्टेप था। ओके, इनिशियल जो था ये था, विच थिंग्स वुड बी मेजर्ड, राइट, विच थिंग्स वुड बी मेजर्ड, मगर अल्टीमेट जो है फाइनल प्रोडक्ट क्या है ना, स्कोर से, फाइनल प्रोडक्ट स्कोर से, फाइनल प्रोडक्ट ऑफ मेजरमेंट स्कोर से। आंसर इज बिट सी, राइट। क्वेश्चन 30, वैलिडिटी इज द एबिलिटी ऑफ ए रिसर्च इंस्ट्रूमेंट टू मेजर व्हाट इट इज डिजाइन टू मेजर, ये करेक्ट है, स्टेटमेंट करेक्ट है। आंसर इज बिट ए। इसके लिए एक्चुअली टेस्ट कंडक्ट किया गया था, जिस क्राइटेरिया को मेजर करने के लिए उसके हिसाब से टेस्ट कंडक्ट हुआ, तो वो वैलिडिटी है। 31 क्वेश्चन, कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी, डिफरेंट टाइप्स ऑफ वैलिडिटी, रिलायबिलिटी हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस मैं करूँगा। कंस्ट्रक्ट वैलिडिटी रिफर्स टू डैश ए लॉजिक लिंक बिटवीन रिसर्च इंस्ट्रूमेंट एंड ऑब्जेक्टिव, स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर्स एस्टैब्लिश द कंट्रीब्यूशन ऑफ ईच इंपॉर्टेंट फैक्ट, द डिग्री टू ईच एन इंस्ट्रूमेंट कैन फोरकास्ट एन आउटकम, हाउ वेल एन इंस्ट्रूमेंट कंपेयर्स विद द सेकेंड असेसमेंट कंकरेंटली डन। आंसर इज बिट बी, स्टैटिस्टिकल प्रोसीजर्स एस्टैब्लिश द कंट्रीब्यूशन ऑफ ईच इंपॉर्टेंट फैक्ट। आंसर इज बिट बी, ठीक है। क्वेश्चन 32, मेजर द परफॉर्मेंस विच इंटरप्रेट्स एन इंडिविजुअल्स रिलेटिव, इंडिविजुअल्स रिलेटिव स्टैंडिंग, रिलेटिव क्या आता है, जब कंपेरिजन आ जाता है तो रिलेटिव आता है, तो यहाँ पर नॉर्म रिफरेंस। आंसर इज बिट ए। 33, मेजर ऑफ स्टूडेंट्स परफॉर्मेंस अगेंस्ट सर्टन क्राइटेरिया, क्राइटेरिया क्या बताएगा, सर्टन क्राइटेरिया को लेकर हम स्टूडेंट्स का परफॉर्मेंस को मेजर करेंगे। जैसे अभी हम बताएंगे
कि ग्रेटर देन 33% है तो पास मार्क है, लेस देन 33% है तो फेल मार्क है। तो क्राइटेरिया फिक्स होता है, तो क्राइटेरियन रिफरेंस आंसर इज बिट बी। 34 डायग्नोस्टिक टेस्ट मे बी डिस्टिंग्विश फ्रॉम एवैल्यूएशन टेस्ट इन दैट डायग्नोस्टिक टेस्ट आर टिपिकली डिजाइन टू पिन पॉइंट डिफिकल्टीज, मेक पास और फेल टाइप ऑफ डिस्कशन, मेजर अचीवमेंट, ऑल ऑफ द अबव। बेसिकली आंसर इज बिट ए। जो डायग्नोस्टिक टेस्ट होता है वो टीचर डिटेक्ट करना आफ्टर एवरी लेसन एंड एवरी यूनिट, द टीचर वॉन्ट टू कंडक्ट द टेस्ट एंड वॉन्ट टू डिटेक्ट द वीक एरिया, बेसिकली पिन पॉइंट द डिफिकल्टीज ऑफ द स्टूडेंट, देन वो रिमेडियल मेजर्स, देन द टीचर्स दे हैव टेकन रिमेडियल मेजर्स फॉर इंप्रूवमेंट ऑफ द स्टूडेंट्स। तो पिन पॉइंट डिफिकल्टीज, आंसर इज बिट ए। 35 इफ ए टेस्ट इज कंसिस्टेंट इन इट्स मेजरमेंट्स वेन एवर इट इज एडमिनिस्टर्ड द टेस्ट इज कॉल्ड कंसिस्टेंट, का बात आता है, मीन्स टेस्ट इज रिलेबल टेस्ट, आंसर इज बिट बी। ठीक है। 36 डिरेक्शन फॉर एडमिनिस्ट्रेटिंग एंड स्कोरिंग, डिरेक्शन दिया जाता है। आप बोर्ड पेपर देखिए, जब आप बोर्ड पेपर, आप सीबीएसई पेपर एवेलुएट करते हो तो वहां पर डिरेक्शन है, डिरेक्शन पर आप दो चीज आ जाता है, वैसे एग्जाम कैसे कंडक्ट, गाइडलाइन से एग्जाम कैसे कंडक्ट होगा, क्या किस किस गाइडलाइन में एग्जाम कंडक्ट होगा, वो आ गया डिरेक्शन पर एडमिनिस्ट्रेटिव। नेक्स्ट वन स्कोरिंग, फिर स्कोरिंग के लिए फिर डिरेक्शन आ गया। आप जब कॉपी चेक करने के लिए जाएंगे तो आप डिरेक्शन से कैसे चेक करोगे, तो सो प्रिसाइसली स्टेटेड इन स्टैंडर्डाइज टेस्ट। सो बेसिकली स्टैंडर्डाइज टेस्ट में डिरेक्शन फॉर एडमिनिस्ट्रेटिंग एंड स्कोरिंग आर सो प्रिसाइसली स्टेटेड इन स्टैंडर्डाइज टेस्ट। 37 टीचर मेड टेस्ट, जो अचीवमेंट टेस्ट होता है वो दो प्रकार का है, टीचर मेड होता है, स्टैंडर्डाइज्ड होता है, नहीं की? तो टीचर मेड टेस्ट कवर है वाइड कंटेंट एरिया, यूबीटी को हो सकता है वाइड कंटेंट एरिया, टीचर जब एक टेस्ट कंडक्ट करते हैं वाइड एरिया होता है, जनरल कंटेंट एरिया, नैरो कंटेंट एरिया, ये ऑल ऑफ द अबव, आंसर इज बिट डी। टीचर मेड टेस्ट कवर है वाइड कंटेंट एरिया, जनरल कंटेंट एरिया, नैरो कंटेंट एरिया और ऑल ऑफ द अबव। 35 तो जब एक टीचर बोर्ड टेस्ट लेते हैं तो जो जनरल कंटेंट एरिया है उसके हिसाब से वो टेस्ट में जो आइटम्स लेते हैं वो इस तरीके से कॉन्स्ट्रक्ट करते हैं, इसके लिए जनरल कंटेंट होता है। ओके, वाइड कंटेंट ये वाइड कंटेंट और नैरो कंटेंट ये नहीं, जनरल कंटेंट होता है। ठीक है। 38 द टेस्ट डिजाइन टू प्रेडिक्ट फ्यूचर परफॉर्मेंस के बाद आते तो एप्टीट्यूड, आंसर इज बिट डी। आज का लास्ट क्वेश्चन है हाउ मच स्टूडेंट्स हैव लर्न थ्रू इंस्ट्रक्शन इज डिटरमाइंड थ्रू इंटेलिजेंस डायग्नोस्टिक एप्टीट्यूड अचीवमेंट, अचीवमेंट टेस्ट है। हाउ मच जो अचीवमेंट टेस्ट होता है, बेसिकली जो टीचर मेड टेस्ट और स्टैंडर्डाइज टेस्ट, टीचर मेड स्टेट जो टीचर मेड टेस्ट होता है वो स्कूल लेवल में और स्टैंडर्डाइज टेस्ट वो बोर्ड लेवल में। सो बेसिकली जो अचीवमेंट टेस्ट है वही है, हाउ मच स्टूडेंट्स हैव लर्न थ्रू इंस्ट्रक्शन इज डिटरमाइंड थ्रू अचीवमेंट टेस्ट, आंसर इज बी। तो ये सेकेंड पार्ट है, तो और दो तीन पार्ट मिलाऊंगा। तो प्लीज़ माय फ्रेंड सब्सक्राइब माय चैनल, शेयर माय चैनल एंड लाइक माय चैनल एंड जस्ट यू वेट फॉर थर्ड पार्ट ऑफ मेजरमेंट एंड इवेल्युएशन। थैंक यू एंड नमस्कार।